हेलो मम्मीज, वेलकम बैक टू लॉन्ग लाइफ विद बेबी। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे बताने वाली हूँ कि जब बच्चे को कोल्ड कफ हो जाता है तो उस टाइम हमें कौन सी ऐसी होम रेमेडी शुरू करनी चाहिए जिससे हमारे बेबी को नेचुरली तरीके से काफ़ी जल्दी रिलीफ। उसके लिए अभी मैं बताऊँगी कि मस्टर्ड ऑयल में जो अजवाइन होता है उसको कैसे हीट करके किस तरह से यूज करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके पहले आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए रेड बटन को प्रेस करिए और हमारी सभी अपडेट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को हिट करिए। ये बनाने के लिए एक कलछुल चाहिए ताकि उबाल सके। ये 1 टेबल स्पून अजवाइन है और 2 टेबल स्पून सरसों का तेल है। इसमें सबसे पहले हम हीट करेंगे, उसके बाद ऑयल डालेंगे। ऑयल के बाद थोड़ा सा इसको हीट होने के बाद उसके बाद हम इसमें अजवाइन डालेंगे ताकि हमारा जो अजवाइन है वो थोड़ा इसमें उबल सके, जिससे इसका फ्लेवर या जो भी इसकी न्यूट्रिशन है वो इसमें आ सके। अब भी हम इसमें अजवाइन, इसको देखिए हल्का हल्का उबलने को है और इसी बीच इसको ज़्यादा नहीं करेंगे, बस 2 मिनट ही इसको गर्म होने देंगे। उसके बाद ये हो चुका है और अभी इसको ठंडा होने देंगे। उसके बाद फिर एक स्ट्रेनर की हेल्प से इसका ऑयल बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद बाकी जो बचेगा, तो ये हमारा जो ऑयल है वो उबाला हुआ हो गया। ये बाकी जो आप देख रहे हैं इसको मैंने निकाल लिया है। इसको अब एक शीशे की ग्लास में इसको हम रख देंगे ताकि वो जितने दिन भी रह सके। उसके बाद इसको बेबी के मसाज, ये जो हमारा ऑयल है वो रेडी हो चुका है। इसको आप अपने बेबी के कोल्ड में तलवे में लगा सकते हैं, चेस्ट पे लगा सकते हैं, बैक में लगा सकते हैं और ये रात के टाइम में ही लगाएं या मॉर्निंग के टाइम ब्रेकफास्ट लेने के बाद आपका जब बेबी एक नैप लेता है उस टाइम भी आप इसको लगा सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा असरदार होता है। मीन्स जो अभी नवजात शिशु हैं उनके लिए तो ये रामबाण इलाज है और आप बड़े बच्चों के लिए भी ये यूज कर सकते हैं। इवन कि हम लोग को भी ऐसा अगर कुछ होता है कोल्ड कफ वगैरह तो हम भी लगा सकते हैं, काफ़ी फ़ायदा करता है, लेकिन बच्चों पे ज़्यादा असर करता है। तो इसको आप अभी एक छोटी सी शीशी में जमा करके इसको आराम से आप यूज कर सकते हैं। हाँ, और कोशिश करें कि ये जब थोड़ा गुनगुना लुकवार्म होता है तभी इसको ही यूज कर ले। उस टाइम इसकी जो कैपेसिटी रहती है वो रिजल्ट देने की ज़्यादा अच्छी कैपेसिटी होती है। तो आप कोशिश करिए, या सेकंड टाइम में जब करिए तो आपकी मर्जी, आप इसको गुनगुना कर भी सकते हैं। अदरवाइज आप ऐसे भी इस्तेमाल करिएगा इसको तो कोई उससे बैड रिजल्ट नहीं आने वाला है, कुछ अच्छा ही रिजल्ट मिलेगा। मीन्स 100%। प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये आपको कितना बेनिफिट हुआ। ये मेरा तो पर्सनल एक्सपीरियंस है और बहुत लोग से सुना भी है मैंने और उन लोगों को तो फ़ायदा हुआ है और मुझे भी इसका 100% रिजल्ट मिला, तभी मैं आज अभी आपसे शेयर कर रही हूँ। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, एक लाइक करिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।